होली का सीजन है और ऐसे में इंडस्ट्री के सारे सिंगर अपने नए नए होली गीतों के रिकॉर्डिंग करने में व्यस्त हैं, क्योंकि इन सिंगरों के सीजनल गाने हमेशा हिट होते हैं और इन्हीं गानों के जरिए सारे सिंगर अच्छी कमाई भी कर लेते हैं। वेल, होली के मौके पर भोजपुरी सिनेमा में काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है। हर स्टार अपनी रिकॉर्डिंग और शूटिंग में व्यस्त है। उन रिकॉर्डिंग और शूटिंग में शामिल हैं सिर्फ होली के ऑडियोज़ और वीडियोज़। अभी तक खेसारी लाल, अक्षरा सिंह, रितेश पांडे के गाने, कल्लू के गाने रिलीज हो चुके हैं, लेकिन आने वाले समय में और भी सिंगरों के गाने आप लोगों को देखने को मिलेंगे। हाल ही में निरहुआ के छोटे भाई प्रवेश लाल यादव ने भी अपने होली के गाने की रिकॉर्डिंग की कुछ तस्वीरें शेयर की हैं, जिसमें वो रितेश पांडे के साथ नजर आए हैं। आप लोग जानते होंगे कि फिल्म में प्रवेश लाल यादव उतनी दिलचस्पी नहीं दिखाते, लेकिन प्रोडक्शन में और गाना गाने में प्रवेश की शुरू से ही दिलचस्पी रही है। हाल ही में उनका एक नया गीत रिलीज हुआ था, लव सॉन्ग, जिसे लोगों ने काफ़ी पसंद किया था। और अब प्रवेश लाल होली के गीत लेकर जल्द ही आप लोगों के बीच आने वाले हैं, जिसमें उनका साथ देंगे रितेश पांडे। दोनों ने इस गाने की रिकॉर्डिंग पूरी कर ली है और जल्द ही ये गाना आप लोगों के बीच भी होगा। वैसे जाते जाते बता दें कि इन दिनों निरहुआ के परिवार से रितेश पांडे की खासा नज़दीकियाँ देखी जा रही हैं, क्योंकि रितेश पांडे ने निरहुआ के साथ हाल ही में सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की थी और कैप्शन लिखा था, जब भी मैं इन्हें देखता हूं दिल खुश हो जाता है, ये हम जैसे सितारों के लिए आदर्श है। इसके अलावा आम्रपाली दुबे के साथ हाल ही में रितेश पांडे ने सैया थानेदार फिल्म की शूटिंग पूरी की है और इसके तुरंत बाद प्रवेश लाल यादव के साथ रितेश पांडे ने गाना गाया है। वेल, निरहुआ के फैमिली से इतना लगाव रितेश पांडे को फायदा जरूर पहुंचा सकता है। Next to 9 News, Bhojpuriya, same Mamta ki report.